तो देख सकते हैं ये हमारा कनेक्टर क्लीन हो चुका है। और वो जो हमारा जो पुराना वाला है टूटा हुआ डिस्प्ले से जो हमने निकाल के रखा हुआ है, अब इसको निकाल के हम इसमें लगाएंगे। देख सकते हैं ये काफ़ी आराम से, काफ़ी इसी तरीके से ये रिमूव हो चुका है। जल्दबाजी नहीं करना है, नहीं तो ये प्लास्टिक कंपोनेंट होता है। फ्रेंड्स देख सकते हैं हमने सोल्डिंग एक बार कर लिया अच्छे से, और सोल्डिंग करने के बाद एक बार इसको फिर से क्लीन कर लेंगे अच्छे से। क्लीन करने के बाद हम इसको लगा के चेक करेंगे एक बार। हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ABC टेक इंस्टीट्यूट पे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये मेरे पास में एक रेडमी का फ़ोन है Note 7, और इसमें जो इसका डिस्प्ले कनेक्टर है प्लास्टिक कंपोनेंट, इस पर लगाने के लिए कैसे लगेगा। तो इसमें जो डिस्प्ले का कनेक्टर है वो ऑलरेडी पहले से ख़राब रखा है, तो उसको मैं कैसे चेंज करना है मैं बताता हूँ। पहले मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये डिस्प्ले जैक है, और ये डिस्प्ले का कनेक्टर है जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। ये देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्टर ये ख़राब रखा था, तो इसको हम लोग चेंज करेंगे। ये हमारे पास एक है जो कि टूटे हुए डिस्प्ले से हमने निकाल के रखा हुआ है, और इसको यूज करके निकाल के हम इसमें यूज़ करेंगे। ये भी आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख लीजिए, ये कनेक्टर हम निकाल के और इस पत्ते में लगाएंगे। डिस्प्ले हमारा ओके है, कनेक्टर हमारा ख़राब है। तो सबसे पहले हम इसको क्लीन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ये हमारा कनेक्टर क्लीन हो चुका है। और वो जो हमारा जो पुराना वाला है टूटा हुआ डिस्प्ले से जो हमने निकाल के रखा हुआ है, अब इसको निकाल के हम इसमें लगाएंगे। काफ़ी सिंपल ट्रिक है। आप लोग भी ये वीडियो देख के बहुत अच्छे तरीके से इसको निकाल के टूटा हुआ डिस्प्ले है उस कनेक्टर उसको यूज कर सकते हैं लगा के। काफ़ी दुकानदार ऐसे हैं कनेक्टर ख़राब होने पे वो पूरा डिस्प्ले ही चेंज कर देते हैं, जिसमें काफ़ी पैसा लगता है। तो सबसे पहले हम इसमें फ्लक्स डाल लेंगे, और फ्लक्स डालने के बाद ये जो हमारा आयरन है, ये आप लोग देख सकते हैं, ये आयरन है हमारा। और इसके ऊपर रख के हम लोग ट्यूजर से बस इसके ऊपर रखना, आयरन के ऊपर हमको रखना है, और आयरन के ऊपर रख के इसको बस थोड़ा सा कस देना है। ये देख सकते हैं ये काफ़ी आराम से, काफ़ी इसी तरीके से ये रिमूव हो चुका है। जल्दबाजी नहीं करना है, नहीं तो ये प्लास्टिक कंपोनेंट होता है, ये बहुत ही जल्दी खराब हो जाता है। अगर आप लोग इसको SMD से अगर निकालने का कोशिश करेंगे तो ये गल जाता है, पिघल जाता है। तो इसको आप लोग SMD से न निकाल के बल्कि आयरन से निकालेंगे तो अच्छा रहेगा।
तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये बहुत ही फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं आप, ये काफ़ी अच्छे तरीके से ये कनेक्टर हमने निकाल लिया है। और इसको अभी हम जो डिस्प्ले का कनेक्टर खराब रखा है मेरा पुराना वाला, उसमें हम लगाएंगे इसको। ये देख सकते हैं, ये हमारा पुराना वाला डिस्प्ले है, इसका कनेक्टर खराब रखा है। ठीक है, तो ये आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे हमको ऐसे सेट कर लेना है और इसमें थोड़ा सा फ्लक्स लगा लेना है। तो इसको पहले सेट कर लेना है हमको अच्छे से। और इसको मेल्ट होने देना है। मेल्ट होने के बाद ये अपने आप डिस्प्ले में, कनेक्टर में ये सेट हो जाएगा। ये आप लोग देख सकते हैं, ये आराम से हमारा सेट हो चुका है। अब इसको हल्के हाथ से थोड़ा सा टच दे करके बस हटा देना है। तो ये आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये अभी हमारा कनेक्टर इसमें लग गया है, लग चुका है। और अभी ये देख लीजिए, अभी हम इसको क्लीन करके अभी एक बार चेक करेंगे कि प्रॉपर हमारा लाइन कनेक्ट हुआ है कि नहीं। तो अभी इसको हम एक बार क्लीन कर लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं, ये हमारा कनेक्टर अभी सब कनेक्ट हो चुका है। तो इसमें हम थोड़ा सा फ्लक्स डाल के इसको पहले हल्का हल्का एक बार सोल्ड कर देंगे, ताकि जो भी कनेक्टर लूज हो हमारा, वो कनेक्टिविटी उसकी प्रॉपर अच्छे से हो जाए। इसमें थोड़ा सा फ्लक्स डालना है। और इसमें आयरन आपका बढ़िया वाला होना चाहिए।
फ्रेंड्स ये देख सकते हैं हमने सोल्डिंग एक बार कर लिया अच्छे से, और सोल्डिंग करने के बाद एक बार इसको फिर से क्लीन कर लेंगे अच्छे से। और क्लीन करने के बाद हम इसको लगा के चेक करेंगे एक बार। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं ये हमारा कनेक्टर साफ हो गया है और काफ़ी अच्छे तरीके से प्रॉपर इस पर कनेक्ट हो गया है। हमने इसको एक बार लगाने के बाद इसको आयरन से अच्छे से सोल्ड भी कर दिया है, और सोल्ड करने के बाद अभी हम इसको फ़ोन में लगा के अभी देखते हैं। तो इसको फ़ोन में हम लगा लेते हैं यहाँ पे। तो ये फ़ोन में लगाने के बाद ये बैटरी लगा लेंगे और इसको यहाँ से ऑन कर लेंगे। तो बैटरी लगा चार्ज नहीं है, एक बार हम इसको चार्ज में लगा के ऑन करते हैं। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं ये हमारा जॉब डन हो चुका है। तो यहाँ पे अभी ये चार्जिंग नहीं ले रहा, बैटरी इसकी खराब लग रही है। मैं एक बार डीसी से इसको ऑन करके आप लोगों को दिखाता हूँ, बने रहिए वीडियो पे। इसमें हम डीसी लगा के इसको चेक करते हैं, बैटरी इसकी चार्ज नहीं है। और ये हम इसको डीसी पावर सप्लाई से इसको ऑन करके देखते हैं एक बार कौन सा है। स्टार्ट। तो देख सकते हैं बिल्कुल ये हमने डीसी से इसको ऑन किया है, बैटरी इसकी चार्ज नहीं थी, इस वजह से ना ये ऑन हो रहा था ना ही चार्ज ले रहा था। अब देख सकते हैं फ़ोन प्रॉपर ऑन है और डिस्प्ले में इसके डिस्प्ले भी इसका अगर आ चुका है इसमें। तो अभी मार्केट में क्या होता है कि डिस्प्ले एक तो टूट जाता है, टूट जाने पे वो तो रिप्लेस ही करना पड़ता है, और एक क्या होता है कनेक्टर ख़राब हो जाता है या पत्ता थोड़ा बहुत ब्रेक हो जाता है। तो उसमें आप उस पत्ते को, कनेक्टर ख़राब है तो किसी सेम मॉडल के फ़ोन से जो डिस्प्ले का कनेक्टर निकाल के आप लगा सकते हैं। तो ये फ़ोन अभी हमारा डन हो चुका है, तो इसकी बैटरी हम चार्ज करके इसमें लगा देंगे अभी। तो अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और अगर आपको फ़ोन रिपेयरिंग से रिलेटेड कोई भी चीज़ सीखना हो तो फ़ोन, मोबाइल फ़ोन, एलईडी टीवी, लैपटॉप, ई रिक्शा, एसी, तो आप हमारा एबीसी टेक इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर सकते हैं। और कोई किसी भी इंफॉर्मेशन लेने के लिए आप दिए गए नंबर पे आप फ़ोन करके पता कर सकते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।